अच्छा, आज हमारी वोकैबुलरी क्या है बेटा? हमारे पास कुछ वर्ड्स हैं। क्या है? वर्ड्स। हमारे पास है वर्ड बताओ बेटा क्या है वर्ड? फीवर। फीवर। हाँ, यस सर। हमारे पास है वर्ड कोल्ड। कोल्ड। बहुत अच्छा। हमारे पास है वर्ड COUGH कफ। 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 हमारे पास है वर्ड दांत दर्द टूथ टूथ एक। TOOTH टूथ एक। हमारे पास है पेट दर्द सर स्टोमक स्टोमक MAC एक। हमारे पास है हमारे सर में दर्द होता है ना, हेड हेड एक है ना बेटा? यस सर। और हमारी बॉडी में भी कहीं पेन होगा ना? यस सर। कभी गला दुखता है ना, सोर जख्मी होता है गला। चलिए हम यहाँ पे बनाएंगे सेंटेंस। हाँ, डोंट मेक नॉइज, ठीक है ना? अच्छे से यहाँ पर अटेंशन रखो। अगर हम बताएंगे मुझे बुखार है तो क्या बताऊंगा मैं? आई हैव ए फीवर। ठीक है बच्चा? यस सर। यहाँ पर आप नोट करेंगे फीवर के साथ आपने ए लगाया, ठीक है ना बेटा? यस सर। तो फीवर के साथ हमें ए लगाना है। वेरी गुड। यहाँ पे बताओ और मुझे जुकाम है। I have a cold. आई हैव ए Cold. वेरी नाइस। समझ रहे हैं बात अच्छे से? Yes sir. वेरी गुड। मुझे खांसी है। I have a cough. आई Have a हैव cough. ठीक है बच्चा? Yes sir. मेरे दांत में दर्द है। I have a toothache. आई Have हैव a toothache. टूथ एक। वेरी नाइस। मुझे पेट में दर्द है। I have a stomachache. स्टोमक बहुत अच्छा। और मेरे सर में दर्द है। हाँ, मेरे सर में दर्द है। I have a headache. हेड एक। वेरी नाइस। मेरा गला जो है ना, जब जुकाम होता है आपको कभी है ना, फिर गला दुखता है नहीं दुखता है? Yes sir. उसको हम बोलते हैं सोर थ्रोट। सोर SOR यहाँ सोर थ्रोट बोलते हैं, है ना? तो मेरा गला दुखता है, क्या बोलेंगे? आई हैव ए Sore throat. सोर थ्रोट, याद रखिए। I have a sore throat. I have a sore throat. है ना, दुखता है ना गला? खुजली वुजली आती है जैसे, है ना, वगैरह। हाँ, सोर थ्रोट है। आपकी बॉडी में पेन है तो पेन लगाएंगे। Yes sir. I have body pain. बॉडी पेन, बैक पेन, I have a neck back pain. pain. I have a neck pain. I है ना? have a. वेरी नाइस। यहाँ पर नोट करने की बात क्या है बच्चा? वो ये है कि आपने आर्टिकल ए का यूज किया है, Yes ठीक है? तो sir. ये आप नोट करके रखेंगे। फीवर के साथ हमने ए का यूज किया, कोल्ड के साथ Cold हमने के ए का साथ यूज क्या किया, use किया? शाबाश। टूथ एक के साथ हमने ए का यूज किया, हेड एक के साथ हमने ए का यूज किया, Cough. सोर थ्रोट के साथ ए, स्टोमक एक इसके साथ ए का यूज किया। Sir. पेन के साथ आप नहीं करेंगे Sir, यूज। cough के साथ. हाँ, कफ के साथ आपने किया तो आर्टिकल ए भी आपको यहाँ पे क्लियर हो रहा है. बात आ रही है समझ में? Yes sir. अगर जरूरी है मुझे ही है तो किसी को भी हो सकता है। तो हमारे पास कितने सब्जेक्टिव प्रोनाउन है? आई, हुई। You, they, he, she, it. हम किसी का भी नाम लिख सकते हैं। Yes sir. अगर तुम्हें जुकाम है तो मैं क्या बोलूंगा? यू हैव Yes sir. You have a कोल्ड, cold. यू हैव ए कफ। You have a cough. You have a fever. शाबाश। और अगर मेरा ही है तो ही के साथ, शी के साथ, इट के साथ हैज लगता है। Yes sir. उधर तो हैव नहीं लगेगा, No, तो sir. वहाँ पर हम हैज को यूज She कर लेंगे। has. She has a fever. He She has, has. हाँ, He has a he fever. has a headache. Headache. He has a toothache. Toothache. Yes आ रही है ना बात समझ में? Yes, sir. देख, आई के साथ है, we के साथ है, you के साथ Sir, है, have. they के साथ, Have. और he, she, it हमारा के साथ has। has.
ठीक है ना? Yes, sir. क्लियर हो गया? Yes, sir. यू गॉट Yes, यू sir. गॉट माय पॉइंट? Yes, sir. अंडरस्टैंड हुआ? समझ में आई बात? Yes, sir. ओके थैंक